ये है दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन। तो देखते हैं ये कितने अच्छे से कपड़े धोएगी। सबसे पहले मैंने बाल्टी में पानी डाला, उसके बाद कपड़ों को चमकाने वाला सर्फ डाला, फिर वॉशिंग मशीन को तैयार करा कपड़े धोने के लिए। और इसकी शक्तियां चेक करने के लिए मैंने अपने सफेद रुमाल पर जिद्दी दाग लगाए। फिर रुमाल, सॉक्स और टाई को बाल्टी में डाला। फिर स्टॉप वॉच को लगाकर बटन चालू करने पे वो मशीन तो काम करने लग गई। फिर मैंने 15 मिनट तक वेट किया ये देखने के लिए कि दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन कितने अच्छे से कपड़े धो सकती है। फिर टाइम पूरा होने पर मैंने कपड़ों को धूप में सुखाया। उसके बाद मैंने अपनी फेवरेट रोनाल्डो वाली टी शर्ट धोई और फाइनली कपड़े सूख जाने के बाद ये धुले तो अच्छे हैं लेकिन जिद्दी दाग नहीं निकले। ऐसे ही गैजेट्स की वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।